इलेक्ट्रिक केटल। और दोस्तों ये इलेक्ट्रिक केटल आपको बहुत ही कम बजट में मिलने वाली है, सिर्फ 6 या 700 में आपको मिलने वाली है। तो दोस्तों ठंड में अक्सर आप अपने बॉडी को गर्म रखना चाहते हो तो ये इलेक्ट्रिक केटल आपको बहुत काम आने वाली है। इसमें आप चाय बना सकते हो, कॉफी बना सकते हो या मिल्क भी गर्म कर सकते हो। मतलब ठंड में ये इलेक्ट्रिक केटल आपको बहुत काम आने वाली है। सिर्फ आपको इसे इलेक्ट्रिक पोर्टल में लगाना है और इसे लगाकर आपको जो भी बनाना है वो आप बना सकते हो। जो भी चाय की रेसिपी या कॉफी की रेसिपी जो भी आपको बनाना है वो 5 मिनट में तैयार हो जाता है।